नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जय और आप देख रहे हैं टेक अ लुक। नव वर्ष की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। साथ ही साथ आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक नई अनबॉक्सिंग जो कि रहेगी Redmi Note 6 Pro की। तो मेरे पास दोस्तों ये है Redmi Note 6 Pro और मैं इसकी करने वाला हूं अनबॉक्सिंग। इसके पहले भी मैं एक अनबॉक्सिंग अपने चैनल पर दिखा चुका हूं जो कि थी Redmi Note 5 Pro की, और इसीलिए खास तौर पर मैं आप सभी लोगों के लिए लेके आया हूं Redmi Note 6 Pro की अनबॉक्सिंग। तो चलिए देखते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों ये है Redmi Note 6 Pro का बॉक्स। तो चलिए इसे ओपन करते हैं। सबसे पहले हमको मिलता है फ़ोन जो कि जिसके ऊपर लिखा हुआ है ऑलरेडी कि Redmi Note 6 Pro 20 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट सेल्फी। बाकी और कुछ डिटेल्स दी गई हैं। इसे रखते हैं साइड में और देखते हैं कि क्या है इस डब्बे में। इसे निकालते हैं। इसमें मिलता है आपको एक सिम इजेक्टर टूल। इसको रखते हैं साइड में और इसके अंदर हमको मिलता है एक बैक कवर जो कि है ट्रांसपेरेंट। आजकल Xiaomi यही बैक कवर दे रहा है अपने हर फ़ोन के साथ। इसे भी रखते हैं साइड में। इसके अंदर हैं कुछ पेपर वर्क्स और बस यूज़र गाइड्स जिनका कोई इस्तेमाल ही नहीं होता है। मुझे नहीं लगता आज तक किसी ने इसको पढ़ा होगा। बाकी और देखते हैं। इसमें आपको मिलती है USB Type-B केबल और पावर एडाप्टर जो कि है 5 वोल्ट 2 एम्पियर का। तो दोस्तों यही है सब इसके अंदर। अब देखते हैं फ़ोन को कि भाई फ़ोन में क्या है। इन सब चीज़ों को रखते हैं साइड में और लेके आते हैं आपके सामने Redmi Note 6 Pro। तो दोस्तों मैंने ये मंगवाया है रेड कलर का और देखने में काफ़ी शानदार लग रहा है इसका रेड कलर। तो चलिए इन सब बाकी चीज़ों को निकालते हैं यहाँ से। और ये निकाला। इसके बाद ये रेड कलर काफ़ी अच्छा लुक दे रहा है और फ्रंट से भी इसे निकालते हैं। तो चलिए दोस्तों इसे करते हैं बूट। देखते हैं इसमें बैटरी है या नहीं। ओके, बूट हो गया है। जब तक ये चालू होता है तब तक मैं आपको बताता हूँ। इसमें इस तरफ है वॉल्यूम रॉकर्स और पावर बटन। साथ ही पीछे इसमें दिए गए हैं ड्यूअल कैमरा जो कि 12 मेगापिक्सल और 5 मेगापिक्सल। अगर पीछे से आप इस फ़ोन को देखते हैं तो ये पूरा का पूरा Redmi Note 5 Pro का ही लुक देगा आपको। अगर आप दोनों फ़ोन को साथ में रखेंगे तो आप पहचान नहीं पाएंगे कि कौन सा फ़ोन कौन सा है। साथ ही साथ पीछे है फिंगरप्रिंट सेंसर। अगर आप ऊपर देखते तो आपको यहाँ मिलता है IR ब्लास्टर, सेकेंडरी माइक और ऑडियो जैक जो कि बहुत ही अच्छी बात है। साथ ही साथ आपको लेफ्ट साइड में मिलता है सिम ट्रे। तो चलिए इसे भी खोल के देख लेते हैं हाइब्रिड सिम स्लॉट है या फिर काफ़ी टाइट है ये। तो दोस्तों ये है हाइब्रिड सिम स्लॉट, यानी कि आप या तो 2 सिम लगा सकते हैं या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड। और फ़ोन हो गया है चालू। लिखा है MIUI 10। मैं करता हूँ इसे सेटअप। सेटअप कंप्लीट। जब तक ये लोड होता है मैं आपको एक बात और बता दूं, ये फ़ोन सपोर्ट करता है क्विक चार्ज 3.0 को, लेकिन आपको जो चार्जर इन्होंने दिया है वो है एक नॉर्मल चार्जर 5 वोल्ट 2 एम्पियर वाला। तो कम से कम एक क्विक चार्जर तो ये दे ही सकते थे। साथ ही साथ इस फ़ोन की एक बहुत ही खास बात यह है कि इसमें इतना बड़ा नॉच है, यानी कि 2018 के लास्ट में ये फ़ोन लॉन्च हुआ है और इसमें है इतना बड़ा नॉच। क्या कह सकते हैं। फ़ोन हो गया है चालू और देखते हैं इसमें क्या क्या है। गैलरी ये सब। बाय डिफ़ॉल्ट इसमें बहुत सारे ऐप्स हैं जैसे कि अमेज़ॉन, फेसबुक, फ़ोनपे, नेटफ्लिक्स और पता नहीं क्या क्या। देखते हैं इसकी सेटिंग्स में जाके कि इसमें क्या क्या है। अबाउट फ़ोन MIUI ग्लोबल का 10.0 इसमें वर्जन डला हुआ है। एंड्रॉयड वर्जन इसमें 8.1 यानी कि ओरियो है और एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल है 1 अक्टूबर 2018 का। इसमें प्रोसेसर डला हुआ है स्नैपड्रैगन का 636। साथ ही साथ GPU इसमें डला हुआ है एड्रेनो 509। साथ ही साथ इसमें 64 GB का इंटरनल स्टोरेज है और आपको अवेलेबल है 52 यानी कि 52.56 4 GB की रैम है। इसके साथ ही इसमें फ्रंट में आपको मिलता है ड्यूअल कैमरा जो कि है 20 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का। तो इसमें जो बोके इफेक्ट आएगा वो काफ़ी शानदार आएगा। साथ ही साथ इसमें है आपको मिलती है 6.26 इंच की स्क्रीन जो कि आती है 19:9
6:9 रेशो के साथ, लेकिन ये नॉच मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आई है, क्योंकि इसमें आप कोई भी किसी भी तरीके का नोटिफिकेशन देख ही नहीं सकते हैं। यहाँ पर बैटरी आ रही है, यहाँ पर सेम आएगी। क्या मतलब, क्यों, क्या सोच के इन्होंने इतना बड़ा नॉच दिया है, ये तो फिर Xiaomi वाले ही बता सकते हैं। तो दोस्तों इसके ऊपर मैं एक वीडियो और बनाऊंगा, इसकी परफॉर्मेंस और कैमरा क्वालिटी को लेकर के। तो तब तक के लिए मेरे YouTube चैनल से जुड़े रहने के लिए इसे सब्सक्राइब करें। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक के बटन को नीला कर दें, और साथ ही साथ अपने सुझाव मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर लिख भेजें। तब तक के लिए धन्यवाद।